मैंने सोचा नहीं था कि मेरे पापा मेरे को डंपर चलाने के लिए दे देंगे। तो जय श्री राम भाइयों, मैं रोनू ब्लॉगर एक छोटे से गांव से, और आज डंपर को लगाने जाना है रोड पर। डंपर का गेट खोल के अंदर बैठ जाता हूँ और अभी डंपर को स्टार्ट करने लग जाता हूँ। चालू करके निकल जाता हूँ इसको उसकी लोकेशन पर लगाने के लिए। पर तुम्हारे भाई को पता नहीं मेरे पापा ने डंपर कैसे दे दिया। डंपर चलाने में तो बहुत मजा आया और मेरे साथ में मेरा भाई भी आया था। डंपर लगाने के बाद में मैं निकल जाता हूँ घर आके, और मेरे को राघव दिख जाता है तो इसके साथ निकल जाता हूँ पेट्रोल पंप पे। पेट्रोल पंप पास आने के बाद में डलवाने लग जाते हैं पेट्रोल डलवा करके वापस निकल जाते हैं अपनी लोकेशन पे जाने के लिए। अभी आ जाता हूँ घर, और घर पे आके कपड़े चेंज कर लिए मैंने। घर के बाहर आके देखा कि यहाँ पे दुकानें लगना चालू हो गई। हम तो निकल जाते हैं लोहारा जाने के लिए। 3 जन थोड़ी देर में आ जाते हैं लोहारा। और नर्मदा जी में ये बच्चा कैसे नहा रहा है इसको तो देखो। और ऐसे ही मिनी ब्लॉग देखने के लिए पेज को फॉलो कर लेना।